दोस्तों, एक औरत मार्केट के लिए घर से निकलती है और अपने पति से कह के जाती है कि हम मार्केट जा रहे हैं। और दोस्तों, उस समय जो है मार्केट के दौरान जो है वो किसी औरत आदमी के साथ एक होटल में चली जाती है और उस आदमी को दोस्तों फ़ोन करके वो बुलाती है। और दोस्तों, एक होटल में जाने के बाद फिर दोनों वो शख्स संबंध बनाते हैं। अब ये सोचिए, जो औरत ऐसा कर रही थी, कितने दिन से कर रही थी, ऐसा क्यों कर रही थी। सोचिए, इस औरत का पति भी था, सब कुछ था, इसके 3 बच्चे भी थे, लेकिन फिर भी ये औरत झूठ बोलकर अपने घर से रोज़ निकलती थी और किसी गैर मर्द के साथ सोचिए जाकर किसी होटल में सोचिए संबंध बनाती थी। और उसके साथ एक दिन ऐसा क्या होता है कि उसकी उसी समय जान चली जाती है। तो दोस्तों, ये सब जानने के लिए हमारे छोटे से ब्लॉग में आप लोग बने रहिएगा और स्किप करके नहीं देखिएगा। और उस होटल में दोस्तों दोनों जो औरत और वो आदमी रहते हैं, उस औरत का नाम दोस्तों रहता है बिमला। अमेठी ज़िले की कहानी है दोस्तों। छोटा सा एक गांव पड़ता है, वहीं पर रहने वाली एक औरत है जिसका नाम बिमला है और उसका पति रहता है, उसके 3 बच्चे रहते हैं। और अपने आदमी से झूठ बोलकर वो घर से रोज़ निकलती है किसी न किसी बहाने से और गैर मर्द के साथ जाके होटल में जो है कहने का मतलब संबंध बनाती है और अपने जिस्म की हवस को पूरी करती है। और उस होटल में दोस्तों बहुत तेज से ये लोग संबंध बनाते हैं। ये लोग भूल जाते हैं कि हम किसी होटल में हैं कि घर में हैं। और बहुत तेज से ये औरत जो है आहें भरने लगती है कि मतलब बहुत तेज से आवाज़ निकालती है कि बाहर के होटल में जो लोग रहते हैं वो सोचते हैं कि ऐसा इसमें क्या हो गया होटल में, कि मतलब किसी का कुछ हो तो नहीं रहा। जाहिर सी बात है, जानते हैं आप लोग भी होटल में जाने का मतलब पूरी जिम्मेदारी होटल वालों की रहती है, सब कुछ रहता है। तो इसी तरीके होटल में भी लोग थे, वो डरने लगे थे कि आखिर एक औरत के साथ अंदर क्या हो रहा है। फिर दोस्तों कहने का मतलब है, फिर दोस्तों उस आदमी से संबंध बनाने के बाद ये अपने घर चली आती है। तो चलिए देर न करते हुए आपको सब हम बताते हैं कि वो आदमी कौन है और ये औरत आखिर उस आदमी से संबंध क्यों बनाती है। इसका आदमी है, सब कुछ है, लेकिन अपने आदमी के रहते हुए ये दूसरे आदमी से संबंध बनाती क्यों है। तो दोस्तों, इसका पति जो रहता है किशोर क्या नाम है, 3 बच्चों का बाप रहता है। और इनका एक अच्छा खासा फैक्ट्री रहता है काम का। तो फैक्ट्री का मतलब जानते ही हैं, प्राइवेट है तो अपना सुबह चले जाना है और शाम को आना है। तो और इधर जो इसकी पत्नी रहती है बिमला, ये 3 बच्चों की मम्मी रहती है, मतलब माँ रहती है। तो 3 बच्चे जो हैं इसके बड़े हो जाते हैं, सब अपने काम उम करते हैं और ये भी बैठे बैठे भैया बस खाली फालतू की बातें सोचा करती है। ये जरा कहते हैं कि छिछोरी स्वभाव की, जैसे कि कहने का मतलब है कि अपने आदमी से इसका मन नहीं भरता है तो ये बहुत संबंध आदमी से बनाती है, बहुत ज़्यादा आदमी से संपर्क करती है। मतलब कि आदमी गया नहीं और दरवाजे पे बैठ जाना और जिस आदमी को देखती थी उसी के साथ ये हंसी मजाक सब कुछ चालू हो जाता था। तो जाहिर सी बात है, कोई भी ये सोचेगा अगर उस टाइप का आदमी है तो चलो ठीक है, अगर उस टाइप का आदमी नहीं है तो यही सोचेगा कि आखिर ये सबसे क्यों हंसती बोलती है। बहुत आदमी उस टाइप के होते हैं कि हल्का सा हंस भी दो तो वो सोचते हैं कि बस ये लड़की हंसी तो फंसी। उसी टाइप में दोस्तों बिमला भी थी और किसी भी गैर मर्द को देखती थी बस हंसने लगती थी सब कुछ। दोस्तों, एक दिन उसका पति जो किशोर रहता है वो चला जाता है अपने शॉप पर चला जाता है। बहुत ही ज़्यादा मेहनती रहता है, उसके पास इतना टाइम ही नहीं रहता है कि अपनी पत्नी को वो दे पाए। जो कि 3 बच्चे हो गए थे, फिर भी काफ़ी एजड थी, लेकिन कहने का मतलब है किसी का मन से कोई बूढ़ा होता है, कोई नहीं होता है। यहाँ बिमला थी, बहुत ज़्यादा सेक्सी थी, 3 बच्चे जरूर हो गए थे, लेकिन इसकी जो मन की कामना थी, सेक्स करने का जो क्षमता थी वो ख़त्म नहीं हुई थी। और इस तरफ जो किशोर था, इसका रुझान जो झुकाव बहुत कम था। ये सिर्फ अपने काम की तरफ ध्यान देता था, अपनी पत्नी की तरफ ध्यान नहीं देता था। और बच्चे भी दोस्तों बड़े हो गए थे तो बच्चे भी अपने काम में सब कोई वो था, मम्मी की तरफ इतना कोई ध्यान नहीं दे रहा था कि मम्मी क्या कर रही है क्या नहीं कर रही है। फिर कोई भी सामान होता था तो मम्मी को लाना होता था। दिन भर जब आदमी घर में नहीं रहता है तो जाहिर सी बात है औरतें ही सब काम करती हैं। तो यहाँ दोस्तों उसकी मम्मी भी थी, बाजार से जाना लाना, सब्जी हर चीज़ वही काम करती थी। तो जब इसकी आदत इसकी मम्मी की यही थी कि बस जब दरवाजे पर ही कोई आ जाता था तो उससे बोलना बतियाना इसका चालू हो जाता। तो ये फिर करती क्या, जब बाज़ार, जाहिर सी बात है जब जा रही है तो बाज़ार जाएगी तो बहुत लोग मिलते हैं। तो जैसे कि मार्केट में होता है, बहुत लोग नीचे ही सब्जी वाले रहते हैं। अब ये गई तो इसका जो है एक नीरज नाम का लड़का रहता है, काफ़ी स्मार्ट रहता है और हैंडसम भी रहता है।
सब्जी बेच रहा होता है, उसका नाम नीरज रहता है। दोस्तों वो करती क्या है, सब्जी लेने कम जाती है और गैर मर्दों के साथ बात करने के लिए वो ज़्यादा जाती है। तो वो नीरज के पास जाती है, हंसती ज़्यादा है और सब्जी कम लेती है। तो इस प्रकार जो नीरज को समझ में नहीं आता है आखिर ये औरत ऐसा क्यों कर रही है। और उसके बगल वाला जो एक सब्जी वाला था वो तो समझ गया था कि ये औरत का नेचर नहीं सही है। फिर दोस्तों जो नीरज रहता है तो वो समझ ही नहीं पाता कि आखिर ये औरत क्यों कर रही है। तो वो सब्जी दे देता है, अपने घर अपने रास्ते चलते बनता है, उसको उतना मतलब नहीं रहता। अब ये औरत जो है रोज़ किसी न किसी बहाने से दिन में 3 बार आती सब कुछ सब्जी लेने के लिए, क्योंकि इसको नीरज जो पसंद आ गया था और इसके साथ जिस्मानी संबंध इसको बरकरार रखना था, बनाना था, और इस सब से नीरज अनजान था। फिर दोस्तों एक दिन होता क्या है, ये अपना जो फ़ोन नंबर ज़बरदस्ती करके नीरज को दे देती है। नीरज बोलता है मैडम जी इसकी क्या आवश्यकता है, जाहिर सी बात है इसी के घर के नीचे सब्जी लगाता है। और कहने का मतलब सबको डर रहती कि पता नहीं इसका आदमी क्या सोचे, लेकिन इस औरत को तनिक भी डर नहीं था, क्योंकि इसको तो अपनी जिस्म की हवस पूरी करनी थी। कहने का मतलब है किसको कितना दिन आप। फिर दोस्तों जो नीरज रहता है इसके हरकत से परेशान हो जाता है। और कहने का मतलब है आदमी तो आदमी होता है, कितना दिन वो दूरी रहेगा, जब तुम खुद ही उसके ऊपर जो लट्टू हुई जा रही हो। तो वो भी कहता है चलो एक दिन एक चांस एक मौका दे ही देते हैं और हम भी मज़ा ले ही लेते हैं। और दोस्तों वो नीरज हर चीज़ से अनजान था, वो ये नहीं जान रहा था कि इस औरत के चक्कर में पड़ेंगे तो मेरी ज़िंदगी पूरी बेकार हो जाएगी। क्योंकि जिस औरत के सोचिए 3-3 बच्चों से पेट नहीं भरा, उसका एक गरीब लड़का जो सब्जी लगाता था उससे क्या पेट भरेगा। फिर दोस्तों इस प्रकार धीरे धीरे घर में फ़ोन करती रही, बातें करती रही, सब कुछ करती रही। और जो लड़का नीरज रहता है उससे जो है बहुत ज़्यादा इसका अट्रैक्शन हो गया, सब कुछ हो गया। फिर दोस्तों एक दिन फ़ोन करके ये नीरज को किसी होटल में बुलाती है। इस प्रकार नीरज का जो धंधा था सब्जी का वो धीरे धीरे मंदा पड़ जाता है, मतलब स्लो हो जाता है। बहुत ज़्यादा इसका कमाई नहीं हो रहा था, क्योंकि ये तो दूसरे चक्कर में पड़ गया था। फिर दोस्तों इस औरत को अपने होटल में बुलाता है, सब कुछ होता है। और जो ये रहती हैं बिमला रहती हैं, तो बिमला उसके साथ नीरज के साथ होटल में जाती हैं और संबंध बनाती हैं। और संबंध बनाने के दौरान इसको ये नहीं पता चलता है कि हम किसी गैर मर्द के साथ बना रहे हैं कि क्या कर रहे हैं। ये बस खूब तेज तेज से आए भर रही थी, सब कुछ कर रही थी। इसको ये नहीं पता कोई सुनेगा तो क्या करेगा। और इसको ये भी नहीं डरता अपने पति का, मेरा पति भी शाम को आएगा तो अगर पूछेगा तो हम क्या बोलेंगे। फिर दोस्तों ये संबंध बना के जब शाम को घर आती है, सब कुछ थके हारे ये सो जाती है, तो इसका पति पूछता है ऐसा तुम दिन भर कौन सा काम करती हो कि तुम थक जाती हो। थकते तो हम हैं, हम जो दिन भर काम करते हैं। तो ये कहती है तुम नहीं जानते हो 3-3 बच्चों का काम रहता है, घर में सब कुछ रहता है, करना रहता है। एक औरत से पूछो, जाहिर सी बात है अगर औरत घर में काम करे तो बहुत है, अगर ना काम करे तो कोई वो नहीं रहता है। लेकिन काम तो काम है। लेकिन इसके बच्चे जाहिर सी बात है बड़े थे तो इसके पे इतना बर्डन था नहीं, लेकिन इसको तो इसका काम तो दूसरा था, जो हर चीज़ इसका पति उससे अनजान था। लेकिन यही था कि चोरी कितना दिन छुपता है किसी से। फिर दोस्तों फिर इसकी दूसरे दिन वही आदत थी, इसका पति किशोर था, फिर चला जाता है शॉप पर। और फिर ये नहा धो के बंठन के नीचे जाती है। तो दूसरा दुकानदार भी यही सोचता है कि रोज़ रोज़ ये दोनों कहाँ जाते हैं, क्या करते हैं, चलो हम भी इसी में। कहने का मतलब बाती गंगा में हाथ धो रहे हैं। तो दूसरा वाला भी बोलता है कि चलो अच्छा हम देखते हैं ये आखिर दोनों जाते कहाँ हैं और क्या बातें करते हैं। तो इस प्रकार दूसरा भी उसके मतलब उसके पर लट्टू हो जाता है, जो किशोर बिमला रहती है। तो वो भी उसके साथ भैया संबंध बनाने के लिए आतुर रहता है। फिर जो बिमला रहती हैं तो उसके साथ भी एक रात संबंध बनाती है, लेकिन उसको जो है दूसरे के साथ उतना उसको मज़ा नहीं आता है जितना उसको नीरज नाम के लड़के में आता था। अब कहने नीरज जब इसके साथ रोज़ होटल में जाता, सब कुछ जाता, तो इस प्रकार उसका खर्चा जो है बहुत ज़्यादा बढ़ गया था। और घर में इसकी आर्थिक स्थिति इसकी कमज़ोर हो गई थी। ये घर से भी परेशान था कि आखिर घर में भी इसकी बीवी बच्चे भी थे। तो अपने बीवी बच्चों से आखिर कितना दिन कोई झूठ बोलेगा, जो भी था। तो अब घर में भी इसके भी पैसा नहीं जा रहा था, तो इसके घर वाले भी परेशान थे। भैया इसके यहाँ तो इसका बच्चे बड़े बड़े थे, इसके तो बच्चे छोटे थे। फिर ये परेशान हो जाता है इससे कि अब इस औरत से मेरा पीछा कितना छूटेगा। आखिर हर चीज़ का किसी चीज़ का अंत होता है, मज़े की भी सीमा होती है। लेकिन यहाँ जो बिमला थी वो बिल्कुल हवस की भूखी थी, उसका कोई अंत ही नहीं था। और वो सोची एक दिन ऐसा काम करती है जिसे जानकर आप भी हैरान हो जाएंगे, परेशान हो जाएंगे। फिर दोस्तों एक दिन करती क्या है, वो होटल में जाती है और नीरज से कहती है कि ऐसा है जाके तुम दारू की शीशी ले आओ।
तब उस दिन वो हैरान परेशान हो जाता है कि ये औरत ऐसा ना करे कहीं हमको दारू पिला दे। और सोचिए, एक औरत होके दारू खुद पीने के लिए गैर आदमी से कह रही है कि जाके हमको दारू ले आओ। फिर वो भैया देर न करते हुए कहता है कि चलो अच्छा दारू ले आते हैं, आज इसका काम तमामी कर देते हैं, क्योंकि इतना गुस्साया रहता है, सोचता है कि इससे पीछा छूटे कैसे। अब वो औरत के झांसे में इतनी बुरी तरीके फंस जाता है कि औरत करती क्या है, इसका जो है कैसेट बना लेती है, वीडियो रिकॉर्डिंग कर लेती है और इसको ब्लैकमेल करने के लिए परेशान करती है। और वो बेचारा सब्जी वाला हर चीज़ से अनजान था, बहुत ही ज़्यादा मतलब समझ लीजिए ना समझ था, और ये थी बहुत चतुर। तो जब उसको बोलती है कि तो जब तुम नीरज जब मना करता है कि मुझसे अब ये सब नहीं होगा, संबंध बनाने भर का मेरे पास अब क्षमता नहीं है, तो ये कहती है नहीं, तुम्हारे अलावा हम कहीं जाएंगे भी नहीं और तुमसे ही संबंध बनाएंगे, सब कुछ करेंगे। अब ये बहुत परेशान हो जाता है, तो कहता है कि ऐसा है, अब हम कल से अपने काम पर फोकस करेंगे, तुम्हारे उस पर नहीं। तो बोलती है कि ऐसा है, हमने एक एसिड बना लिया है, तुम्हारे घर वालों को दिखा देंगे सब कुछ, मेरी तो ज़िंदगी बेकार होगी, मेरा पति तो जैसा भी है विश्वास कर लेगा, लेकिन तुम्हारी पत्नी तुम्हें छोड़कर चली जाएगी। अब इतना सुनने के बाद नीरज जो रहता डर जाता, सहम जाता है। फिर दोस्तों वो करता क्या है इसके लिए, जैसा ये कहती हैं वैसा वो करता है, दारू ले आता है, सब कुछ ले आता है, ये दारू पी लेती हैं। अब सोचिए, औरत जात होकर जब दारू पी लेती है, तो दारू जब पीने के बाद इसको जो है सेक्स के जो क्षमता होती है बहुत ज़्यादा हो जाती है, जिसको नीरज जो है पूरा नहीं कर पाता। अब इसको जो है इतनी हवस की भूखी हो जाती है दारू के बाद कि इसको वो मज़ा नहीं आ रहा था, सब कुछ नहीं आ रहा था, तो नीरज को जो है बहुत ही ज़्यादा डांटती है, सब कुछ करती है, लेकिन कहने का मतलब है हर चीज़ का एक कैपेसिटी होता है, क्षमता होता है, जो कि इसके पास, बिमला के पास नहीं था। फिर कैसो कैसो करके ये सुबह हो जाता है, जब 4 बज जाता है, और कमरे में इतना तेज़ तेज़ आवाज़ें आती हैं कि सुबह जितने भी होटल वाले रहते हैं सब कोई जाके कमरे में सुनता है कि आखिर इसमें हो क्या रहा है। किसी औरत इतना चिल्ला रही है, कहीं मारपीट तो नहीं हो रहा, कुछ नहीं हो रहा, लेकिन कोई ये नहीं जान रहा था कि अंदर कुछ कांड हो रहा है, कुछ भी हो रहा है। फिर किसी प्रकार दोस्तों नीरज करता क्या है, इस औरत को है ज़बरदस्ती अपने गाड़ी में बैठाकर इसको घर छोड़ने के लिए ले जाता है। और घर छोड़ने के बहाने दोस्तों एक काम ऐसा करता है जिसे सुनकर आप भी हैरान परेशान हो जाएंगे, क्योंकि उसके दिमाग में आता है इस औरत से हमें छुटकारा मिलने वाला नहीं है, क्योंकि ये औरत हमारा पीछा छोड़ेगी नहीं। क्योंकि 1 दिन हुआ, 2 दिन हुआ, वो भी सोचा कि चलो 1-2 दिन मजा लेंगे, छोड़ देंगे, ये औरत तो माले ही पड़ गई है, गले के पीछे पड़ गई है। अब उसके छुड़ाने के चक्कर में ऐसा कुछ कांड करता है कि बेचारे सब्जी वाले की ज़िंदगी बेकार हो जाती है। फिर सब्जी वाला करता क्या है, इसको गाड़ी में बैठा कर, और ये इतना दारू पिए रहती, नशा में टल्ली रहती है कि इसको अगर मार भी दिया जाए, काट भी दिया जाए, तो इसको कोई फर्क नहीं पड़ना था। फिर दोस्तों उसको गाड़ी में ले जाके बीच रास्ते में ऊपर से फेंक देता है, और जब ऊपर से फेंक देता है तो इनकी समय पर ही मृत्यु हो जाती है। सोचिए, रीजन कुछ नहीं था, लेकिन महज थोड़ा सा मजे के चक्कर में सोचिए किसी एक की जान चली जाती है। फिर दोस्तों वो फेंकने के बाद सीधे अपने घर चला आता है, सोचता है कि चलो बला टली, अब हम आज से टेंशन मुक्त हो गए। अब इधर जब इसके पति दूसरे दिन वो औरत मिलती नहीं है, जाहिर सी बात है किसी की पत्नी अगर घर पे ना हो, अगर दूसरे दिन भी ना आए तो टेंशन तो हो ही जाता है। आखिर वो अपने पति से रोज झूठ बोलती थी किसी काम से, हम यहाँ हैं वहाँ हैं, तो इसका पति भी सोचता था जाहिर सी बात है कहीं फंसी होगी। तो उस दिन वो फ़ोन लगाते लगाते थक गया, सुबह से शाम हो गई और शाम से सुबह हो गया, उसकी पत्नी का कोई खबर नहीं मिला। अब इस प्रकार किशोर जो रहता है, उसके परिवार में बच्चे वच्चे रहते हैं, सब परेशान हो जाते हैं कि अगर मम्मी का पता नहीं चल रहा है। फ़ोन करते रहे, फ़ोन तो लगा ही नहीं। फिर दोस्तों देर ना करते हुए किशोर क्या करता है, पुलिस को खबर करता है। पुलिस भी क्या करती है, पूरी छानबीन करती है इसकी बॉडी की, सब कुछ। इत्तेफाक से इसकी जो मम्मी की बॉडी रहती है सब कुछ पता चल जाता है। जाहिर सी बात है ऊपर से नीचे जो है सब्जी बेचते थे, सब्जी के जरिए ही पता चला था कि तुम्हारी बीबी का संबंध एक सब्जी वाले से था। अब दोस्तों पुलिस देर न करते हुए उस सब्जी वाले को पकड़ती है। सब्जी वाले को जब पकड़ती है तो सब्जी वाला जो है साफ मुकर जाता है कि मुझसे कोई वो था नहीं, मुझसे संबंध बनाई और चलती बनी और पता नहीं कहाँ गई, मुझे ये नहीं पता। फिर दोस्तों कहने मतलब इतनी बात से पुलिस वाले नहीं वो हुए, फिर इनको सख्ती से पूछे, तब ये नीरज पूरा कबूला उसके पति के सामने कि तुम्हारे जाने के बाद ये गैर मर्दों के साथ बात करती थी, सब कुछ करती थी। इसका जो है हवस की इतनी भूखी थी कि ये जो ज़बरदस्ती करके
गैर मर्द के बात करती थी, उसे उकसाती थी संबंध बनाने के लिए। और ये हमसे भी वो की उकसाई, हम भी क्या कि 1 दिन से 2 दिन, 2 दिन से 3 दिन, ये इतना परेशान कर दी, दारू पी के एक दिन इतना परेशान कर दी कि मजबूरन मुझे ये कदम उठाना पड़ा। मजबूर कर दी थी औरत को कि ये मेरा पीछा नहीं छोड़ रही थी। फिर इसको हमने दारू पीने के बाद इसको हम ले जाके ऊपर गड्ढे से फेंक दिया, और हम ये नहीं जाने कि ये मर जाएगी। फिर दोस्तों कहने का मतलब तो जो हो गया सो हो गया, पुलिस इनके कहने में तो आने वाली नहीं थी। पुलिस देर न करते हुए फिर इनको गिरफ्तार करती है। बेचारे की तो जिंदगी बेकार हो जाती बिना वजह, सोचिए। फिर अब उसकी ज़िंदगी बेकार हो जाती है, इधर तो बेचारे का घर भी सब बेकार हो गया। अब कहीं ना कहीं दोस्तों दोषी इसका जो है कमेंट में बताइएगा कि बिमला का पति किशोर भी दोषी है कि नहीं है, कि जो पत्नी चली जाए पूरा दिन दिन भर आदमी पता ना लगाए कि बीबी कहाँ जा रही है, क्या कर रही है, और क्या ज़रूरत उसकी है कि नहीं पूरा करने का। जब वो नहीं करेंगे, जानकारी नहीं रखेंगे, तो औरतें चाहे आदमी कोई भी कुछ करता है, मज़ा के लिए औरतें ही नहीं लेती, आदमी भी लेता है, सब कुछ करता है। लेकिन हर चीज़ का अगर नियम होता है, कायदा होता है, अगर उस पर नहीं चलेंगे तो ये क्राइम होना ही है, जैसा कि बिमला के साथ हुआ। वो ये नहीं जानी बेचारी कि महज थोड़ा सा मज़ा के चक्कर में मेरी जान भी जा सकती है। तो दोस्तों ये छोटा सा ब्लॉग आप लोग के साथ शेयर किए कि कैसे कैसे दुनिया में क्या हो रहा है। आप लोग सतर्क रहें, जागरूक रहें और सावधान रहें। और छोटा सा ब्लॉग आप लोग शेयर कर मतलब था, किसी का मन को आघात नहीं पहुंचाना था, और बस आप लोग को सावधान करना था। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा। बाय बाय।